जी, ये जो आप इंजन देख रहे हैं, ये है सरताज 720। मतलब कि स्वराज कंपनी ने 1980 के आसपास का ये इंजन है। 1980 का यह 20 हॉर्स पावर का है, बिल्कुल ओके है। हमने इसका नया ही बिल्कुल पिस्टन और रिंग बिल्कुल नए डाले हैं। इंजन का ए टू लेकर जेड तक काम हुआ है। और अगर किसी को चाहिए तो आप कमेंट में ज़रूर बताइए। बिल्कुल नया है।